Hello and welcome everyone. How is everyone doing today? Thank you so much for the great response that you've given and aapke comments dekhke bahut acha feel kar raha tha in the morning. Really loved the comments that you're giving on every lecture of JEE Live Daily. You're watching Unacademy JEE channel. On this channel, we are bringing live classes of physics, chemistry, math 7, 8, 9, Monday, Tuesday, Wednesday chalti hain 11th ki classes. Friday, Saturday, Sunday chalti hain 12th ki classes. But again, quizzes kisi bhi din ho sakti hain. So again, attend daily. Again, today's lecture is lecture number 3 of basic mathematics. 1 and 2 agar nahi dekha hai, to revise zarur kar lena jaake. We've created a playlist on our homepage. Jo sare naye bacche hain yahan pe, if there is any new kid who hasn't yet subscribed to the channel, agar aapne abhi tak Unacademy JEE ke YouTube channel ko subscribe nahi kiya hai, to wo lal wala button dab jana chahiye. Also press on the bell icon. I know many of the students have subscribed but you haven't pressed on the bell icon. Bell icon will notify you, so don't forget to subscribe to that the channel and press on the bell icon. Clear? Chalo, I can read the chat. Hi Sangam, hi Ritikesh, hi Ritu, Shashank, Jay Shankar, how is everyone doing? Abhi ke abhi, just share this link. I have a great surprise for all of you today. So just share the link of this video right now on your social media. And again, with the hashtag free education for all, you'll get a direct message from my side. Okay, public post honi chahiye, otherwise I will not be able to see the post. Chalo guys, that's great. Now let's get started. Before we get started, again, you all know the solid team, our dream ranker Jayan sir. We have Paras sir, who's the god of chemistry. Aapne logo ne hi naam diya tha. This is myself. We have Sameer sir, who is the teacher of teachers. So this is a solid team which is bringing high quality education for all. Ki bachcha bachcha is desh mein education afford kar paaye. High quality education using technology. So again, my name is Namo Kaul. If you don't know me, again, I've been a teacher and mentor for close to 9 years now. I've taught and mentored 50,000 plus kids, been certified by the Indian Association of Physics Teachers, was awarded for best teaching and pedagogy at the National Teachers Conclave in Bangalore. I'm also an EdTech patent holder in my early 20s, but that is not what brings me here. The only reason that brings me here is love for you guys and the love for this subject, and together we are going to propagate this. So again, do share. The surprise is coming very soon. If you haven't yet, agar aap, thousands of students have connected to us already on the Telegram group. Pehle hundreds the, thousands of students are there now. Telegram app, ek WhatsApp ki tarah ek app hoti hai, usko install karo is pe. उसके बाद जिस फोन पे इंस्टॉल किया उसी फोन के ब्राउजर पे जाओ. गूगल क्रोम, ओपेरा, दीज आर ब्राउजर्स. गूगल क्रोम पे जाओ, उसके बाद वहां पे ये लिंक हिट करो, tinyurl.com/jeelivechat. सब कुछ छोटा विदाउट एनी स्पेसेस. अगर वर्क नहीं करे तो HTTP भी डाल देना. यू विल एंटर द ग्रुप. ठीक है, यू कैन गेट कनेक्टेड विद ऑल ऑफ अस. ओके, उसके अलावा मेनी स्टूडेंट्स हैव बीन आस्किंग मी कि प्लस सब्सक्रिप्शन क्या है. मेनी ऑफ यू आर ऑलरेडी देयर इन द प्लस सब्सक्रिप्शन, जहां पे टेस्ट्स होते हैं, क्विजेज होती हैं. ऑल ऑफ अस आर टीचिंग. इंडिया के टॉप टीचर्स जिसके लिए बच्चे कोटा जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, ऑल दोज टीचर्स हैव बीन ऑनबोर्डेड ऑन अनअकैडमी प्लस, विच इज द लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म, द लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म विद द बेस्ट टीचर्स इन द कंट्री. सबसे ज्यादा क्लासेस यहीं पर होती हैं. Tests, quizzes, doubt session, it is more personalized. But hum yahan pe 100% padhayenge and that is a promise. Theek hai? So again, iske bare mein ek surprise hai. And again, many of you were asking for a free trial. For a free trial. And you know what, guys? I have something really awesome to share with all of you. Again, this is only for the first come, first serve people. So please listen to me very carefully. How do you avail this? Vaise main aapko bata deta hu. You avail this like this. Aap jaate ho unacademy.com/plus. Aap abhi ja sakte ho apne phone pe. Okay, so there is something I will give out right now. So you can go to unacademy.com/plus on your phones right now. And then you can select IIT JEE. Wahan pe goal IIT JEE select karna. Once you have selected the goal, तो आपके पास काफी सारी चीजें आएंगी. अभी मैं छुपा रहा हूँ इस कोड को. This is the code. तो इसमें क्या होगा? It's only for the first 100 students. Okay? तो आप यहाँ पे 1 month select कर सकते हो. 1 month select करने के बाद, this will only work for 100 students. First 100 students. जब आप इसको select करोगे 1 month, 5,000 rupees लिखा है यहाँ पे, ये आपको 1 rupee में मिल जाएगा. 1 month subscription, 1 month you can test the plus subscription, जहाँ पे अभी thousands of बच्चे हमारे साथ पढ़ रहे हैं. And again,
in a lot of categories, not just IIT JEE, this is the largest learning platform across categories. ठीक है? तो अब यहाँ पे सुनो, तो ये one month select करो, यहाँ पे Namo Live डालिए. So this is a special code from my side, from Unacademy family. यहाँ पे डालिए Namo Live और apply कर दो. Apply करते ही ये price 5000 से 1 रुपये हो जाएगा. This is only for today, only for the first 100 students. I hope you liked the surprise in the chat. जल्दी बताओ कैसे लगा. Thank you Sangam, thank you everyone. कैसा लग रहा है सरप्राइज सबको? तो अगेन यू कैन अवेल दिस राइट नाउ. 1 रुपए आपको पे करने पड़ेंगे, बट अगेन उससे आपको मिल जाएगा. इट इज जस्ट फॉर वेरिफिकेशन पर्पस. ये 1 रुपए वेरिफिकेशन पर्पस के लिए होता है. ठीक है, इज दिस क्लियर? आगे बढ़े. ओके, चलो आगे बढ़ते हैं. अदरवाइज उसके अलावा अगर आपका ये कोड नहीं वर्क करे तो आप क्या करना, यू कैन यूज JEE लाइव, बट JEE लाइव पे आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा. दिस इज जस्ट फॉर सम टाइम एंड इट्स ओनली फॉर 1 month. इसके बाद ऑब्वियसली मैं गारंटी के साथ बता सकता हूं कि आप सब लोग 12 month का सब्सक्रिप्शन ले लेंगे. आई थिंक मेनी ऑफ यू आर ऑलरेडी देयर, बट अगेन लेट्स मूव ऑन. बट बाय द वे गाइज, लेट मी टेल यू, द प्राइसिंग ऑफ द प्लस प्लेटफॉर्म इज एक्चुअली फॉर एवरी वन. कि गांव में बच्चा बच्चा भी अफोर्ड कर पाए. इवन ईयरली सब्सक्रिप्शन अगर कोई लेता है अनअकैडमी का, तो वहां पे सारे टॉप टीचर्स हैं. आप सेलेक्ट कर सकते हो आप कौन से बैच में बैठना चाहते हो. यू कैन सेलेक्ट योर बैच. अगर आपको मुझसे पढ़ना है, आपको किसी और से पढ़ना है, यू कैन सेलेक्ट योर टीचर. कोई कहीं पर भी ऐसा नहीं होता है. हियर यू कैन डू दैट. एंड यू नो वॉट, इसकी कॉस्ट कितनी आती है? 1 महीने की कॉस्ट खाली 1800 रुपये आती है अगर आप JEE लाइव डालते हो. बट आज के लिए Namo लाइव है. 1 month को सेलेक्ट करके Namo लाइव करोगे तो 1 रुपये में आपको मिल जाएगा 1 month का फ्री ट्रायल. दिस इज फ्रॉम माई साइड एंड अन अकेडमी. आई होप यू रियली लव्ड इट. चलो आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं. चलो ठीक है. सो एवरीवन, बेसिक मैथ्स का लेक्चर 3, सबको लेक्चर 2 याद है? सबको लेक्चर 2 याद है? लेक्चर 2 में हमने बहुत कुछ किया था, राइट? लेक्चर 2 में वी हैड डन अ लॉट ऑफ थिंग्स. तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट थी. मैंने बोला था इसको एक पन्ने पे लिखो, ये सारे डिफरेंशिएशन के बेसिक फॉर्मूले, और चिपका दो. कितने लोगों ने चिपकाया है? सो अगेन वी विल जस्ट क्विकली रिवाइज क्या क्या आता है इसमें. एवरीवन, तो पहले तो x रेस टू दी पावर n होता है, n कूद के आ जाता है सामने, n इंटू x रेस टू दी पावर n माइनस 1. ln x का क्या होता है डिफरेंशिएशन? 1 बाय x. ln x होता क्या है? ln x होता है log टू द बेस ex. e वो कांस्टेंट होता है, 2.7 कुछ वैल्यू होती है इसकी. e रेस टू दी पावर x, ये वही कांस्टेंट, एक नंबर होता है. जैसे पाई एक नंबर होता है, e भी एक नंबर होता है, कांस्टेंट होता है. ओके, नेपियर्स कांस्टेंट. y इज इक्वल टू e रेस टू दी पावर x का डिफरेंशिएशन e रेस टू दी पावर x ही होता है. ln x का 1 बाय x होता है. साइन का cos होता है, cos का माइनस साइन होता है. ठीक है, ये बेसिक डिफरेंशिएशन है जो आपको आने चाहिए. ठीक है, और हमने और भी सीखे थे, टैन का जैसे sec स्क्वायर x होता है, cot का माइनस cos स्क्वायर x होता है. ठीक है, sec x का sec x tan x होता है. Everyone remembers, ये सारा हमने किया था. उसके अलावा हमने किया था द चेन रूल. चेन रूल को कैसे याद रखते हैं? चेन रूल को ऐसे याद रखते हैं कि दैट इफ यू वॉन्ट टू डिफरेंशिएट हार्ट रेस टू द पावर हाफ, ओके, विथ रिस्पेक्ट टू हार्ट, तो आप कर सकते हो ऑब्वियसली, क्योंकि हार्ट हार्ट है. रिमेंबर दिस, ऑलवेज रिमेंबर, या एप्पल रख दो. तो बेसिकली यहां पे अगर सेम होता है, यहां पे सेम होता है, तो आप आराम से कर सकते हो. हमने काफी सारे सवाल भी किए थे. एक सवाल करते हैं आज, ये एक्चुअली कल के होमवर्क में आपको मैंने दिया था. इफ यू रिमेंबर, वाई इज इक्वल्स टू साइन एक्स स्क्वायर. साइन ऑफ एक्स स्क्वायर का आपको डिफरेंशिएशन निकालना है. आपको निकालना है वाई डैश, आपको निकालना है डी वाई बाई डी एक्स, विच इज वाई डैश ओनली. इसको ऐसे भी लिख सकते हैं. तो ये क्या होगा? तो इसको करने की कोशिश करते हैं. एवरीवन, इसको करने की कोशिश करते हैं. तो कूद जाओ इस क्वेश्चन में. तो लिखो डी बाय डी एक्स, है ना, वाई डैश इज डी बाय डी एक्स ऑफ वाई. डी बाय डी एक्स ऑफ वाई, वाई क्या है? साइन ऑफ, यही तो निकालना है, यही तो निकालना है. अब साइन ऑफ हार्ट, और हार्ट होता तो मैं कर देता कॉस हार्ट. ठीक है, बट यहां पे एक्स स्क्वायर है, यहां पे एक्स है, नहीं हो रहा. ओके, चेन क्रिएट करो. चेन कैसे क्रिएट करोगे? आप बोलोगे यार इससे तो नहीं हो रहा, बट एक्स स्क्वायर से हो जाता. बट क्योंकि ये चेन क्रिएट की, तो यहां पे भी मल्टीप्लाई करो, इनटू मल्टीप्लाई, है ना. देखो एक्चुअली बात तो वही रही ना, अगर मैं इसको काटता हूं तो वही चीज रह गई. तो बट आपने ऐसे करके अपनी प्रॉब्लम को बहुत सरल बना दिया है. नाउ एवरीवन प्लीज हैव अ लुक. तो ये क्या है? ये हो जाएगा क्या? This piece will become cos of x square. ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा 2x. Differentiation. ये अलग से कर दो, ये अलग से कर दो, ये multiplication में है. तो your answer will be 2x into cos of x square. ऐसा कोई option दिख रहा है यहाँ पे? 2x into
is the right answer. Aage badhte hain. Now let's move on. Everybody, now let's move on and let's have a look at one more problem. This is not sine x square. This is sine square x. Isko humne waise multiplication se bhi kiya tha. Isko fir se karte hain. Y of sine square x nahi dikh raha hai, koi problem nahi hai. Aise dekh lo. Ka whole square. Ab dikhna start ho jayega. Pehle exponential hai. Theek hai? To dy by dx karte hain. Dy by dx karoge to kya aayega? D of sine x ka whole square. With respect to x नहीं कर सकता, but with respect to sin x कर सकता हूँ. देखो ये दिल है, ठीक है, ये heart की तरह हो गया, ये एक symbol की तरह देखो इसको, sin x, अब exponential लगा सकते हैं, अब यहाँ पे, but मुझे तो with respect to x करना था, तो मैंने ये फालतू का chain बनाया, तो मैंने ये बना दिया, so basically my chain was of this, ये मेरी chain थी, ये एक extra चीज introduce की कि simple हो जाए, इसे कहते हैं chain rule, देखो chain का एक link दिख रहा है. ये बड़ा ही विजुअल है, अगर विजुअल नहीं बनाओगे तो मजा नहीं आएगा. ओके एवरीवन, नाउ आगे बढ़ते हैं. बहुत बार क्या होता है, बहुत बार ये भी बताया जाता है कुछ कुछ क्लासेस में कि यार पहले एक्सपोनेंशियल करते हैं फिर इसको करते हैं, बट आप इसको ऐसे देख लोगे तो कभी कोई डाउट आएगा ही नहीं, आपको आ ही नहीं सकता, राइट. अब आगे देखो इसका क्या होगा. सो दिस विल बी 2 आगे आ जाएगा इनटू साइन ऑफ एक्स रेज टू द पावर 1 हो गया. ये क्या है, साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, कॉस एक्स. ठीक है, आई होप सबको समझ में आ गया, सबको समझ में आ गया, ए ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर. लेट्स मूव अहेड, लेट्स मूव अहेड. वाओ, इज एवरीवन फॉलोइंग एवरीवन. अब जल्दी से देखो, फाइंड द डेरिवेटिव, इसका डिफरेंशियल निकालो, ये जो तुम्हारे सामने है इसका डिफरेंशियल निकालो अभी के अभी, जल्दी से निकालो. साइन ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 4. ओके, तो कैसे निकालेंगे, जल्दी करो, आज फास्ट पेस्ट क्लास होगी. y इज इक्वल्स टू साइन ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 4. अब ये साइन हार्ट है ना, हार्ट बेसिकली. अब आपको ये पता है कि d ऑफ साइन हार्ट विथ रिस्पेक्ट टू हार्ट इज व्हाट, कॉस हार्ट, फंडा वही है. तो बेसिकली ये तुम्हारा हार्ट है, विद रिस्पेक्ट टू हार्ट कर सकते हो, बट विद रिस्पेक्ट टू एक्स नहीं होगा तुमसे एकदम से. ओके, तो अब तुम इसको करो, तो तुम लिखोगे डी वाई बाई डी एक्स और वाई डैश, y डैश भी लिखते हैं इसको, आदत डाल रहा हूं तुम लोगों की. अब ये देखो इज इक्वल्स टू डी ऑफ साइन ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 4, ठीक है, अपॉन डी ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 4 से कर सकता हूं, x से नहीं कर सकता, x से बाद में करूंगा, यहां पे x था बट मैं अभी इससे कर रहा हूं, और क्योंकि ये मैंने इंट्रोड्यूस किया तो यहां पे भी करूंगा, तो मैंने ये चेन क्रिएट कर दी. अब ये अलग से कर लो, ये अलग से कर लो, ठीक है. नाउ सॉल्व दिस सेपरेटली, सॉल्व दिस सेपरेटली, दोनों मल्टीप्लीकेशन में ये क्या आएगा, ये आ जाएगा कॉस ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस 4 और ये आ जाएगा 2x, है ना, 2x माइनस 0, इसको डिस्ट्रीब्यूट करके ऐसा आ जाएगा. कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, 2x इनटू ये, आई थिंक सी इज द करेक्ट आंसर. चलो आगे बढ़े, वेरी गुड, नाउ लेट्स मूव अहेड. आई होप सबको मजा आ रहा है, प्लीज टाइप इन द चैट, मजा आ रहा है तो प्लीज टाइप अयो. ओके हरप्रीत, जयशंकर, आई थिंक सबने सही आंसर दिया है, बाकी लोग ये क्वेश्चन सॉल्व करते रहो. लेट मी सी द रिस्पॉन्स. इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको दूंगा एग्जैक्टली 1 मिनट, प्लीज से काउंटडाउन हैज बिगन, 1 मिनट में करना है सबको ये क्वेश्चन, 1 मिनट में, 56 सेकेंड्स है यहां पे. ओके 52, देखते हैं कितने सारे लोगों से हो रहा है, जल्दी से करो. What is the real life application? आज देखेंगे. How is it used in physics? ये भी देखेंगे. Don't worry. Real life application ही देखने वाले हैं आज हम. Integration and differentiation. आज इस week खाली differentiation करेंगे. अगले week integration वाला part भी हम लेंगे. Okay. इससे physics बहुत आसान हो जाती है. इस tool से. Okay. Calculus is just like calculator. Calculator से आसानी होती है. Calculus से भी बहुत आसानी होती है. ठीक है. Oh. किसी को प्लस मिल गया है नमो लाइव डाल के, वेरी गुड. दिस इज ओनली फॉर टुडे बाय द वे, ओनली फॉर द फर्स्ट 100 स्टूडेंट्स, एंड बाय द वे 94 आर वाचिंग राइट नाउ. गाइस लेट्स एम फॉर 200 लाइक्स बिफोर दिस क्लास एंड्स, लेट्स एम फॉर 200 लाइक्स, अभी 32 हैं. ओके एम करते 200 लाइक्स बिफोर द सेशन एंड्स, ठीक है, चलो. ओके एवरीवन, लेट्स सॉल्व दिस क्वेश्चन, लेट्स कॉन्कर दिस क्वेश्चन. इसकी बैंड बजा देते हैं आज, ठीक है. अब इसकी बैंड कैसे बजाएंगे, लेट्स हैव अ लुक. साइन क्यूब दिख नहीं रहा है, ये क्यूब ऐसे दिखता नहीं है. देखो दिखता कैसे, मैं आपको बताता हूं. पहले इसको आप तरीके से लिखना सीखोगे तो आपको बड़ा मजा आएगा फिजिक्स में. फिजिक्स क्या है, बेसिकली मैथमेटिक्स है, बट मैथ्स आई कैसे थी, फिजिसिस से ही तो आई थी. गैलीलियो ने कितना काम किया था, फिर न्यूटन ने भी कितना काम किया. सो अगेन प्लीज अंडरस्टैंड दिस, व्हाट इज दिस, व्हाट इज फिजिक्स. फिजिक्स भी तो यही होता है, किलर विजुअलाइजेशन एंड सिंपल मैथ, इट्स अ फ्यूजन ऑफ द टू थिंग्स. अब यहां पे देखो डी बाई डी एक्स ऑफ दिस, तो वाई क्या है जिसका निकालना है, वाई ये फंक्शन ये है, इसका डिफरेंशिएशन
फंक्शन निकालना है, y इज इक्वल्स टू साइन ऑफ 4x, साइन ऑफ 4x का होल क्यूब, है ना। पहले इसको तमीज से लिखो, यही चीज है ना, साइन क्यूब यही है। तो अब आपको निकालना है dy by dx इसका। अब dy by dx निकालते हैं, तो ये हो जाएगा dy by dx। अब वही चीज लिख दी, देखो मैं वही चीज लिख रहा हूं जो वहां पे लिखा हुआ है, d ऑफ साइन ऑफ 4x का होल क्यूब। अब क्योंकि एक्सपोनेंशियल है तो इसके रिस्पेक्ट में कर सकता हूं मैं, विथ रिस्पेक्ट टू दिस आई कैन डिफरेंशिएट इट, तो विथ रिस्पेक्ट टू दिस ही कर दो, साइन ऑफ 4x, ठीक है, कोई टेंशन नहीं है। एक और लिंक क्रिएट करो, है ना, d ऑफ, है ना, वैसे स्पेस नहीं होगी, d ऑफ साइन 4x विथ रिस्पेक्ट टू d ऑफ 4x, विथ रिस्पेक्ट टू 4x से कर सकते हैं, बिकॉज 4x है, साइन x का पता था, साइन 4x का नहीं पता था। फिर एक और चेन आएगी इसके बाद, d ऑफ 4x dx। अरे यार ये समझो कि ये चीज उसके सामने है, वहां पे स्पेस नहीं है, दोबारा लिखना नहीं चाहता। अब आगे देखो, सो बेसिकली ये मल्टीप्लीकेशन में सब कुछ, लेट मी चेंज द इंक कि आपको थोड़ा कंफ्यूजिंग ना लगे। सो दिस विल बी व्हाट, 3 टाइम्स साइन ऑफ 4x की पावर 2, एक पावर कम हो गई और ये कूद के आगे आ गई, है ना, एक्सपोनेंशियल वाला, और ये क्या होगा, साइन का कॉस हो जाता है, कॉस ऑफ 4x, है ना, और तीसरा वाला ये तो 4 हो जाएगा, ठीक है, और ये तुम्हारा आंसर है। तो ये 4 इंटू 3 कितना हो जाएगा, 12, देखो क्या आ रहा है, 12 इंटू साइन स्क्वायर ऑफ 4x इंटू कॉस ऑफ 4x, कोई ऑप्शन मैच कर रहा है, हाँ ये 12 आ रहा है इसमें, अरे तो बढ़िया है, यही तो है, चलो क्लियर। चलो अब आगे बढ़ते हैं एवरीवन, नाउ लेट्स मूव अहेड। और किस किस को मिल गया वो सरप्राइज, कितने लोगों ने अवेल कर लिया, जल्दी बताओ, कितने लोगों ने वो सरप्राइज अवेल कर लिया है, जल्दी बताओ एवरीवन। ओके, अब आगे बढ़ते हैं, नाउ हाउ इज डिफरेंशिएशन यूज्ड इन फिजिक्स और इट इज यूज्ड इन आर रियल लाइफ एप्लीकेशन, कैसे कैसे यूज कर सकते हैं हम डिफरेंशिएशन को, कैसे कैसे हम यूज कर सकते हैं इस पार्ट ऑफ कैलकुलस को। गाइस 62 लाइक्स हो गए हैं, द टारगेट इज 200। ओके, एंड वन मोर थिंग, आई अर्ज ऑल ऑफ यू, दिस टीम, हमारी इस सॉलिड टीम को ऑफ अनअकैडमी जेई, इनको बहुत ज्यादा, आई मीन इट विल रियली मीन द वर्ल्ड टू अस इफ यू कैन शेयर दिस वीडियो राइट नाउ ऑन योर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म विद द हैशटैग, हैशटैग फ्री एजुकेशन फॉर ऑल, हैशटैग क्वालिटी एजुकेशन फॉर ऑल, हैशटैग सारा इंडिया पढ़ेगा, हैशटैग आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो ये अभी के अभी आप शेयर कीजिए, एंड ट्रस्ट मी, इफ आई सी एनी ऑफ द हैशटैग्स विद अ पब्लिक पोस्ट ऑन फेसबुक, आई विल सेंड यू अ डायरेक्ट मैसेज आफ्टर दिस क्लास, चाहे उसके लिए रात भी ना हो जाए। आई टोल्ड दिस बिफोर ऑल्सो, अब इसको देखते हैं, हाउ इज डिफरेंशिएशन यूज्ड इन फिजिक्स, everybody, I need more energy in this class, how is differentiation used in physics, कैसे कैसे use कर सकते हैं, हमने ये सारी definitions पहले पढ़ रखी हैं या नहीं पढ़ रखी हैं, but हाँ, हमने ये definition सुन रखी है, मैंने आपको पहले क्या बताया था, कि जब ऐसा लिखता हूं मैं, when I write this, इसका क्या मतलब होता है, इसका होता है differentiation of whatever is in the डब्बा with respect to x, differentiation of whatever is there with respect to x, या इसको ये भी बोलते हैं rate of change of, इसको ये भी बोल सकता हूं मैं, रेट ऑफ चेंज ऑफ, है ना, रेट ऑफ चेंज ऑफ, ये ध्यान से देखो, इसको ये भी कहते हैं रेट ऑफ चेंज ऑफ डब्बा विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स और वॉट एवर इट इज, ठीक है। अगर मैं ये चीज लिखता हूं डी बाय डी टी, है ना, ये टाइम है, ये टाइम है, और यहां पे मैं लिखता हूं दिल, अब ये वेलोसिटी भी हो सकती है, डिस्टेंस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो ये है रेट ऑफ चेंज ऑफ दिल विद रिस्पेक्ट टू टाइम, और डिफरेंशिएशन ऑफ दिल विद रिस्पेक्ट टू टाइम, डिफरेंशिएशन इज रेट ऑफ चेंज ऑफ, किस रेट से वो चेंज हो रहा है, अगर इसकी वैल्यू +3 आती है मतलब ये बढ़ रहा है, ओके, द रेट इज इंक्रीजिंग, ठीक है, हर सेकेंड ये 3 से बढ़ रहा है पर सेकेंड, समझो, बिकॉज ये टाइम पे है। आई होप एवरीवन इज अंडरस्टैंडिंग दिस, आई होप एवरीवन इज फीलिंग दिस। तो हाउ डू वी डिफाइन वेलोसिटी, वेलोसिटी इज डिफाइंड एज द रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट, ओके, रेट ऑफ चेंज ऑफ क्या होता है, ये dy dt होता है रेट ऑफ चेंज ऑफ, रेट ऑफ चेंज ऑफ क्या, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट इज व्हाट, वेलोसिटी, dx by dt, dy by dt, dz by dt या सिंपल ds by dt, डिस्प्लेसमेंट इन x dx by dt, ओके, दैट इज वेलोसिटी इन x, डिस्प्लेसमेंट इन y dy by dt, डिस्प्लेसमेंट इन z dz by dt, फर्क नहीं पड़ता क्या है,
सिंपल हमने लिख दिया है एस डी एस बाई डी टी, तो यहां पे एक्स लिखा है, कंफ्यूज मत होना यार, एक्स वाई जेड कुछ भी लिख सकते हैं ओके, बट वेलोसिटी के लिए वी लिखते हैं द रेट एट विच वेलोसिटी इज इंक्रीजिंग, अगर वेलोसिटी 2 है फिर 4 हो रही है मतलब एक्सेलरेटर दबा रहे हैं, तो अगेन व्हाट इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टाइम, उसको एक्सेलरेशन बोलते हैं। अब सुनो यहां पे एक्सेलरेशन इज रेट ऑफ चेंज ऑफ, ये देखो ये क्या है रेट ऑफ चेंज ऑफ, बाय डेफिनेशन यही होता है वेलोसिटी। अभी के लिए यही इंपॉर्टेंट है कि आप ऐसे डिवाइस कर सकते हो इन चीजों को। सिमिलरली ये हम पढ़ेंगे वर्क पर एनर्जी में, द रेट एट विच वी डू वर्क इज पावर, है ना, जूल्स पर सेकेंड, कितने जूल्स मैंने खर्च किए एक सेकेंड में, दैट इज माई पावर। ठीक है, बहुत पावर है तो बहुत सारे जूल्स एक साथ खर्च कर सकता हूं। क्लियर, इज एवरी वन अंडरस्टैंडिंग दिस, क्या ये चीज समझ में आ रही है, थोड़ी बहुत भी आ रही है, कुछ प्रॉब्लम्स करेंगे ज्यादा कॉन्फिडेंस आएगा, वी विल यूज कैलकुलस टू सॉल्व अ लॉट ऑफ ग्रेट प्रॉब्लम्स। अब यहां पे सुनो, अब देखो प्रॉब्लम्स कितने आसान होते हैं, फिजिक्स में इतने सारे डिफरेंशिएशन वाले नहीं आते जो अभी हमने प्रॉब्लम किए थे, ये खतरनाक दिखने वाले। अब देखो फिजिक्स में इतने सिंपल दिखते हैं, फिजिक्स इज नथिंग बट किलो विजुअलाइजेशन, सिंपल मैथ, एक्स इज इक्वल्स टू ये, अब आपको क्या निकालना है वेलोसिटी एट टी इज इक्वल्स टू 1, तो वेलोसिटी निकाल लो, ये डिस्प्लेसमेंट है। वेलोसिटी की डेफिनेशन क्या होती है, वेलोसिटी इज रेट ऑफ चेंज ऑफ डी एक्स बाय डी टी होती है ना, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट, एक्स दिया हो वाई दिया हो कंफ्यूज नहीं होने का। ठीक है, तो अब ये करना है आपको, इसको डिफरेंशिएट करना है बेसिकली, तो बेसिकली अब देखो डिफरेंशिएशन, ये कितना सस्ता वाला डिफरेंशिएशन आया है यहां पे, इससे सस्ता हो सकता है क्या, खाली एक्सपोनेंशियल आ रहा है यहां पे, 4t³ - 6t² + 8, वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम निकाल लो, है ना, एट एनी टाइम। अब देखो टी को जीरो डालो, एक्स 8 है मतलब टी इज इक्वल टू 0 पे 8 पे बैठा है, 1 डालो तो पता चल जाएगा 1 पे कहां पे है, चेंज हो रही है कुछ पोजीशन टाइम के हिसाब से चेंज हो रही है, तो अब वेलोसिटी निकालनी है एज अ फंक्शन ऑफ टाइम, डिफरेंशिएट कर दो। डिफरेंशिएट करते ही क्या आता है, देखो v इज इक्वल्स टू, अब मैं स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूं क्योंकि पहली बार कर रहे हैं, तो 4 को निकाला d ऑफ t³ dt, है ना, बच्चों की तरह कर रहे हैं इसको हम, d ऑफ t² विद रिस्पेक्ट टू dt, कांस्टेंट का 0, ठीक है, डिफरेंशिएट कर दिया ओके। अब देखते हैं क्या होता है, वेलोसिटी इज इक्वल्स टू ये क्या है 4 × इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा t³ का 3t² 3 आके कूद गया, अब यहां पे देखो 6t² 2t खत्म। अब जल्दी से निकालो वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम, वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम मतलब अब देखो -12t, तो ये आपका फंक्शन हो गया, मतलब आप किसी भी टाइम पे निकाल सकते हो, टाइम की वैल्यू डाल दो वेलोसिटी मिल जाएगी, टाइम की वैल्यू डाल दो वेलोसिटी मिल जाएगी। ठीक है, वैसे ही जैसे आलू डालते हैं और सोना मिलता है, तो नाउ वेलोसिटी एट द एट टी इज इक्वल्स टू 1 निकालनी थी आपको, ओके यू हैव टू फाइंड आउट वेलोसिटी एट टी इज इक्वल्स टू 1, तो ये क्या होगा, सो दिस विल बी इक्वल टू 12 - 12 विच इज इक्वल्स टू 0, ये रेस्ट पे आ जाता है वहां पे। इज दिस क्लियर और इज दिस नॉट क्लियर, क्या ये चीज समझ में आ गई सबको, कितना सिंपल सवाल था ये, सो यू सी हाउ इट इज यूज्ड, हाउ इज कैलकुलस यूज इन मेकिंग थिंग्स बेटर, इसीलिए हमने अभी तक काइनेमैटिक्स 1D नहीं किया था। कुछ बच्चे बोल रहे थे कि नमो सर ने बहुत सिंपल वाला काइनेमैटिक्स कराया, क्योंकि वो 10th वालों के लिए था, 10th मूविंग टू 11th, अभी काइनेमैटिक्स 1D हम स्टार्ट करेंगे जब हम वेक्टर्स कर लेंगे, बेसिक मैथमेटिक्स कर लेंगे, यूनिट्स एंड डायमेंशंस हम कर चुके हैं। आई होप यू गाइज आर गेनिंग कॉन्फिडेंस, दिस इज JEE लाइव डेली, यू आर वॉचिंग अनअकैडमी JEE चैनल, एंड आर यू हैविंग फन और नॉट, ठीक है, इफ यू आर हैविंग फन प्लीज डू शेयर दिस वीडियो राइट नाउ विद द हैशटैग फ्री एजुकेशन फॉर ऑल, क्वालिटी एजुकेशन फॉर ऑल, सारा इंडिया पढ़ेगा आगे बढ़ेगा। चलो एवरीवन, चलो चलो जयेश, अवनीश, यूट्यूब, वाओ ग्रेट, नाउ लेट्स मूव अहेड, सो दिस इज द नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स इज गिवन लाइक दिस, यू हैव टू फाइंड आउट द वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन एट टी इज इक्वल्स टू 1, है ना। अब वेलोसिटी क्या होती है, पहले वेलोसिटी निकालते हैं, है ना, एट टी इज इक्वल्स टू 1, वेलोसिटी इज इक्वल्स टू डी एक्स बाई डी टी, है ना, अब इसको डिफरेंशिएट कर दो। अब मैं आपके लिए पूरा नहीं करूंगा, मैं इसको डायरेक्टली डिफरेंशिएट कर रहा हूं बच्चों, आई एम डायरेक्टली डिफरेंशिएटिंग इट, आप थोड़ा थोड़ा करके कर सकते हो, डी बाई डी टी ऑफ, ये पूरी ये जो पूरा मसाला है ये यहां पे लिख रहा हूं पहले तो मैं, 6t³ - 4t² + 3t + 6, तो इसको जब डिफरेंशिएट करेंगे चार डिफरेंट पीसेज में तो क्या आएगा, देखो ये प्रैक्टिस करने से आता है, 3s पे डालोगे 6 × 3 = 18, टी स्क्वायर आएगा, यहां पे क्या आएगा -8t, देखो डायरेक्टली लिख रहा हूं मैं, इसकी आदत डालो, प्रैक्टिस से आएगा ये,
वो स्टेप मैंने स्किप कर दिया, ये वेलोसिटी आ गई एज अ फंक्शन ऑफ टाइम. अब आपकी वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम आ गई. एक्सेलरेशन क्या होता है? डी वी बाई डी टी होता है एक्सेलरेशन. तो एक्सेलरेशन इज डी वी बाई डी टी. इसको एक और बार डिफरेंशिएट करोगे तो एक्सेलरेशन आ जाएगा, है ना, एक्सेलरेशन आ जाएगा. तो वॉट इज एक्सेलरेशन, जल्दी से निकालो. अब इसको डिफरेंशिएट करेंगे, है ना, डी ऑफ 18 टी स्क्वायर माइनस 80 प्लस 3 अपॉन डी टी, है ना. यहाँ पे जीरो भी आता क्योंकि कॉन्स्टेंट था, तो यहाँ पे जीरो भी था, फर्क नहीं पड़ता, जीरो है वो, है ना. तो दिस विल बी इक्वल टू, ये टू कूदेगा, 36 टी हो जाएगा, है ना, माइनस 8. दिस इज योर एक्सेलरेशन. अब आपको दोनों निकालने थे एट टी इज इक्वल टू 1, है ना. ये दोनों चीजें आपको चाहिए थी एट वॉट टाइम, निकालो वो टाइम क्या है. रुको, दूसरा कलर यूज करते हैं, लेट्स यूज पर्पल. तो अब ये निकालना था आपको एट टी इज इक्वल टू 1 पे, है ना. तो ये क्या आता है, जल्दी से बताओ, वेलोसिटी एट टी इज इक्वल टू 1 विल बी 18 माइनस 8 प्लस 3, तो 13 आ रहा है, वेरी गुड. सो दिस विल बी 13. एंड एक्सेलरेशन एट टी इज इक्वल टू 1 आ रहा है 36 माइनस 8 विच विल बी 28. बढ़िया नंबर है काफी, ठीक है. चलो, इज दिस क्लियर, आगे बढ़े एवरीवन. थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू सो मच, रियली. आज बाय द वे आशीष कुमार बेरा, लव यू टू, आई हैड गॉट अ मेल फ्रॉम यू, आई हैव रिस्पॉन्डेड, आई जस्ट रिस्पॉन्डेड थोड़ी देर पहले. ओके, आगे बढ़ते हैं. चलो, एनीबडी एल्स, किसी को कोई प्रॉब्लम है? इसके सोल्यूशन आपके नोट्स में होंगे. नोट्स, कल के नोट्स हमने थोड़ा डिले कर दिया था, वी आर सो सॉरी, कल के नोट्स नहीं आए थे टाइम पे, बट अभी डिस्क्रिप्शन में, हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको नोट्स मिल जाएंगे, हाई क्वालिटी नोट्स, ठीक है. चलो, आई होप यू गाइज आर लाइकिंग द नोट्स, एंड आई वॉन्ट टू रियली टेल यू गाइज, हमारे नोट्स 1 लाख से ज्यादा डाउनलोड हो चुके हैं. 1 लाख किसे कहते हैं, जस्ट इमेजिन, इट्स नॉट इवन बीन अ मंथ, 1 लाख से ज्यादा नोट्स डाउनलोड हो गए. थैंक यू टू ऑल ऑफ यू, इट रियली मींस द वर्ल्ड टू अस, ठीक है. हर एक क्लास आप जाके देखिए, हजारों बच्चे देखना भी स्टार्ट कर दिया, एंड इट्स ऑल बिकॉज ऑफ यू. आर फैमिली इज गेटिंग बिगर, एंड ट्रस्ट मी, दिस इज अ रेवोल्यूशन एंड यू आर पार्ट ऑफ इट, ठीक है. चलो, फ्री एजुकेशन फॉर ऑल, क्वालिटी एजुकेशन फॉर ऑल. अब इस क्वेश्चन को करो, v इज इक्वल्स टू साइन 2t, फाइंड द एक्सेलरेशन एट दिस टाइम, t इज इक्वल्स टू पाई बाय 4. इस गंदी वैल्यू को मत देखो, कंफ्यूज हो जाओगे, बाद में करेंगे इसका जो भी करना है, बट हमें एक्सेलरेशन निकालना है. वेलोसिटी गिवन है, एक्सेलरेशन क्या होता है, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टाइम. ओके, एक्सेलरेशन क्या होता है, एक्सेलरेशन इज डी वी बाई डी टी, ठीक है. डिफरेंशिएट कर दोगे इसको तो आपको एक्सेलरेशन मिल जाएगा. जल्दी देखो, फिजिक्स में कितने सिंपल डिफरेंशिएशन आ रहे हैं यार, वहां पे पता नहीं क्या क्या किया था हमने. अब देखो, मैथ्स में आते हैं मुश्किल वाले. तो अब यहां पे देखो, डी बाई डी टी, है ना, डी बाई डी टी इज इक्वल्स टू, अब यहां पे देखो, साइन 2t, यहां पे साइन ऑफ 2t आ रहा है, साइन ऑफ 2t आ रहा है. अरे यार, ये यहां पे 2t आ रहा है, t होता तो मजा आता, है ना, 2t से नहीं कर सकते, तो चलो इसको हम 2t कर देते हैं, है ना, इसको यहाँ पे चेन क्रिएट कर देते हैं, 2t और dt. तो पहले क्या लिखा था, dt ही लिखा था, तो ये तो वैसे भी फर्जी है, ये तो चेन है. अब कर सकते हो, अब देखो कोई गलती नहीं होगी. साइन 2t का क्या होगा, cos ऑफ 2t हो जाएगा, और ये कितना है, ये 2 हो जाएगा. टी रेस टू दी पार 1 है, तो ये 1 कूद के आएगा, टी रेस टू दी पार 0 हो जाएगा. तो अल्टीमेटली क्या आया, 2 टाइम्स cos ऑफ 2t इज योर एक्सेलरेशन. अब आपको निकालना क्या था, एक्सेलरेशन एट एनी टाइम निकाल सकते हो, जो आप टाइम डालोगे उसका एक्सेलरेशन आ जाएगा. अब ये देखो, यहाँ पे क्या लिखा है, ये लिखा है 2t, ये एंगल है, कॉस का एंगल है. अब ये पाई बाय 4 क्या होता है, 45 डिग्रीज होता है वैसे रेडियन में. तो आप यहाँ पे एक्सेलरेशन एट टी इज इक्वल्स टू पाई बाय 4 डालोगे तो क्या आएगा, 2 टाइम्स कॉस ऑफ 2t, है ना, टी 2t विल बी पाई बाय 2. कॉस ऑफ 90 क्या होता है, साइन 90 1 होता है, कॉस 90 कितना होता है, 0, शून्य होता है ना. तो ये देखो, ये शून्य हो गया, ठीक है. एवरीवन, बी इज द करेक्ट आंसर. क्लियर, क्या ये चीज क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है. अब दूसरी चीज, थोड़ा सा ही बचा है आज के लिए जो हमें अभी करना है, बट इसमें ज्यादा टाइम स्पेंड करेंगे. प्लीज अंडरस्टैंड, y इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर अगर आपको दिया हुआ है, ये एक पैराबोला होता है. y इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर एक पैराबोला होता है ना. आपको विजुअली भी समझाता हूं. चलो देखो, ऐसा पैराबोला होता है ना, दिस इज द स्माइलिंग कर्व भी कहते हैं इसको, क्योंकि ऐसे स्माइल करता है ये कर्व, ठीक है. दिस इज द स्माइलिंग कर्व, y इज इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर, है ना, y इज इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर, माइनस एक्स स्क्वायर करोगे तो उल्टा हो जाएगा, है ना, सो फ्राउन हो जाएगा वो. तो बेसिकली दिस इज द स्माइलिंग कर्व, y इज इक्वल्स टू एक्स स्क्वायर. तो मैं जब इसको डिफरेंशिएट करता हूं, है ना,
So dy by dx will be d of x square, क्योंकि y is equals to x square given है, ये x square with respect to x, तो ये क्या हो गया 2x, तो ये क्या है dy by dx है, ये इसका differentiation है, इसको slope भी कहते हैं, समझना, अभी मैं थोड़ा सा ही बताऊंगा slope के बारे में, क्योंकि slope बड़ी अच्छी चीज होती है, kinematics में बहुत use आती है, तो इसको slope भी कहते हैं, है ना, y और x curve में, अगर ये y है और ये x है, तो ये slope भी है, अब देखो जीरो पे कोई स्लोप है, यहां पे अगर मैं लाइन रखता हूं तो ये जीरो स्लोप है, ढलान है ही नहीं, ये हाई, ये ढलान है, दिस इज स्लोप, ये स्लोप नहीं है, जीरो स्लोप है, तो देखो एट x इज इक्वल्स टू 0, एट x इज इक्वल्स टू 0 स्लोप क्या है, जीरो है, यहां पे भी जीरो आ रही है, यहां पे भी जीरो आ रही है, अब जैसे मैं बढ़ाता हूं 1 2 तो देखो स्लोप की वैल्यू बढ़ती जा रही है ना, यहां पे 2x है ना स्लोप, तो 1 पे 2 होगी, 2 पे 4 होगी, तो स्लोप बढ़ती जा रही है, तो देख रहे हो, तो ये आपको स्लोप के बारे में भी इंफॉर्मेशन देता है, अगर अभी समझ में नहीं आया तो बाद में आ जाएगा, ठीक है, बस इतना सा ध्यान रखो, ये हमने कुछ नहीं किया, डिफरेंशिएशन ही किया है, इससे हमें स्लोप भी मिलती है, ये एक और एप्लीकेशन है इसका, ओके, अब एवरीवन जस्ट होल्ड ऑन, एवरीवन प्लीज होल्ड ऑन, डिफरेंशिएशन ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू x, ओके तो इसमें हमने किया क्या था भाई, कई बार क्या होता है इस इक्वेशन को देख के कुछ बच्चे डायरेक्टली लिख देते हैं, ओके जस्ट सेइंग डिफरेंशिएटिंग दिस इक्वेशन, मैंने कुछ नहीं बोला, मैंने बोला डिफरेंशिएट कर दो इसको, तो आप बोलोगे ओ डिफरेंशिएट करना है, dy इज इक्वल्स टू 2x dx, ट्रस्ट मी मैंने कुछ नहीं किया, मैंने बस ये डायरेक्टली कर दिया, इसको दो स्टेप में भी कर सकते हैं, पहले आप करोगे dy by dx इज इक्वल्स टू 2x, है ना, x स्क्वायर का 2x है, फिर dx को यहां पे पहुंचा दिया, तो आपको ये इक्वेशन मिल गई, तो इसको ऐसे भी डिफरेंशिएट कर सकते हैं, अगर ऐसे समझ में नहीं आया तो एक और तरीका दिखाऊंगा जिससे समझ जाओगे, लेट्स गो टू द ब्लैक स्क्रीन, चलो काली स्क्रीन पे आ गए, अब काली स्क्रीन पे ये सेम चीज देखेंगे, ओके अब देखना, तो काली स्क्रीन पे पहले तो व्हाइट ले आओ इंक, है ना, तो अब हम मैं लिख रहा हूं y इज इक्वल्स टू x स्क्वायर, इफ आई डिफरेंशिएट दिस इक्वेशन विद रिस्पेक्ट टू सम तीसरा, है ना, कोई तीसरा अलग ही व्यक्ति, टाइम विद रिस्पेक्ट टू टाइम या टी एनीथिंग, तो मैं यहां पे भी डी बाई डी टी लगा दूंगा, डिफरेंशिएटिंग बोथ द साइड्स, ठीक है, दोनों को डिफरेंशिएट किया, दोनों इक्वल हैं, दोनों को डिफरेंशिएट कर दिया साथ साथ, है ना, डिफरेंशिएशन ऑफ दिस इज इक्वल टू यहां पे, तो यहां पे तो y था, यहां पे x कर दिया, तो बेसिकली आप डिफरेंशिएटेड दिस इक्वेशन, इसको कहते हैं डिफरेंशिएटिंग एन इक्वेशन, यहां भी कर दो वहां भी कर दो, बेसिकली यहां पे मैं 2 से मल्टीप्लाई करूंगा, यहां पे भी कर दूंगा, है ना, दोनों को डबल कर दिया, पहले इक्वल थे, डबल किया इक्वल हो गए, दोनों इक्वल है, दोनों को डिफरेंशिएट कर दिया इक्वल है, तो डिफरेंशिएट कर दिया विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो ये क्या आया, देखो यहां पे dy by dt आ गया, ये क्या है, ये x स्क्वायर नहीं हो सकता टाइम से, तो करो यार इसको चेन रूल लगाओ यहां पे, d ऑफ x स्क्वायर पहले x से करो फिर उसको t से करो, समझ में आया, एकदम से नहीं होता डिफरेंशिएट, तो दो स्टेप में ब्रेक करो, तो जब आपने दो स्टेप में ब्रेक किया तो आपने एक चीज नोटिस भी की, देखो ये क्या हुआ, ये आ जाएगा 2x into dx by dt और ये आ जाएगा dy by dt, तो ये तो कैंसिल हो गया ना, देखो dy by dt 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 तो कैंसिल हो गया, वही चीज आ गई जो मैंने पहले लिखी थी, याद है मैंने इसको देखते ही बोल दिया था कि ये प्रैक्टिस से आता है, dx is equal to 2x dx, इसको देखते ही मैं डिफरेंशिएट करता हूं, बट ये बाद में आता है, ये 12th में आप कर पाओगे अच्छी तरीके से, 11th के एंड तक भी कर सकते हो अगर ज्यादा प्रैक्टिस की, चलो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, अब आगे बढ़ते हैं, हमें तो सवाल करने से मतलब है, अब देखो ये इक्वेशन है आपके सामने, साइन वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, डिफरेंशिएट द इक्वेशन एंड गेट दिस डायरेक्टली, नहीं हो रहा कोई टेंशन की बात नहीं है, स्टेप बाय स्टेप करते हैं इसको, हाउ टू कम टू दिस, नहीं समझ में आ रहा है, चलो हम तो इसको देसी तरीके से करेंगे, साइन वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो कैसे करें भाई, तो लेट्स डिफरेंशिएट बोथ द साइड्स विद रिस्पेक्ट टू एक्स और टी एनीथिंग, जो भी आप करना चाहते हो, डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर देते हैं या वाई कर दो, तुम्हारी मर्जी है ना, जो तुम्हें करना है करो, तो मैंने दोनों तरफ डी बाई डी एक्स लगा दिया, तो यहां पे क्या है साइन वाई है और यहां पे क्या है डी बाय dx है, किसी से भी डिफरेंशिएट कर दो, डिफरेंशिएटिंग एन इक्वेशन किसी से भी डिफरेंशिएट कर दो, बाद में कैंसिल ही हो जाना है उसको, अब ये देखो ये क्या हो रहा है, ये तो y है ये x है, ओके आ गई प्रॉब्लम, तो पहले साइन y को y से करो और फिर चेन आ गई, फिर y को x से करो, ठीक है, ये वही चेन रूल लग गया, क्योंकि ये वैसे नहीं हो रहा था, ये जिद्दी था x और y है, अब ये तो डायरेक्टली हो जाएगा, ये तो दिख रहा है, ये तो 2x है, तो ये 2x है, अब देखो कितना सिंपल हो गया, तो बेसिकली अब ये चीज क्या है, साइन वाई का आ जाएगा कॉस वाई इंटू डी वाई और ये डी एक्स को ऊपर खिसका दो, मतलब वहां पे दूसरी साइड पे मल्टीप्लीकेशन पे ले जाओ, तो 2x
डी एक्स मल्टीपल तरीके से आ सकता है, ये आपका टी से भी आ जाता, अगर आप टी से करना चाहते थे डिफरेंशिएट तो उससे भी आ जाता, उससे क्या आपको टी को कैंसिल करना पड़ता डी टी डी टी से, राइट। आई होप एवरीवन हैज अंडरस्टूड दिस। नाउ लेट्स हैव अ लुक एट दिस प्रॉब्लम। ये प्रॉब्लम आपको क्या बोल रहा है, डिफरेंशिएट दिस इक्वेशन विद रिस्पेक्ट टू टाइम, जल्दी से डिफरेंशिएट करते हैं। ओके, विद रिस्पेक्ट टू टाइम करना है, डी बाई डी टी यहाँ पे लगाया, यहाँ पे वाई लगाया, डी बाई डी टी यहाँ पे लगाया, यहाँ पे एक्स स्क्वायर लगाया। पहले इक्वेशन क्या था, वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर, यू डिफरेंशिएटेड इन द नेक्स्ट स्टेप, दोनों साइड ये ऑपरेटर लग गया, तो यहाँ पे क्या आया, डी वाई बाई डी टी इज इक्वल टू, प्रॉब्लम आ गई, एक्स स्क्वायर को टी से नहीं कर सकता मैं, छू नहीं सकता इसको, तो बेसिकली एक्स से करूंगा पहले मैं, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, तो पहले मुझे इसको एक्स से करने दो, है ना, अरे यार रुको, इसको पहले एक्स से करेंगे फिर टी से करेंगे, है ना, पहले एक चेन क्रिएट कर दी मैंने फालतू की, है ना, विथ रिस्पेक्ट टू टी, तो ये चेन क्रिएट की मैंने, है ना, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए, ये बार बार देखो ये गोल्डन चीज होती है चेन रूल, तो ये क्या आ गया, 2x into dx by dt is equals to dy by dt, तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, सी ऑप्शन, क्लियर। चलो आई होप सबको मजा आ रहा है, वेरी गुड गाइस, अब आगे बढ़ते हैं। सो बेसिकली इसको ऐसे भी कर सकते हैं, कुछ बच्चे इसको ऐसे भी करते कि इसको देखते लिखते y is equals to 2x dx dt dt से डिवाइड कर दो, ठीक है, टोटली डिपेंड्स ऑन हाउ यू वांट टू डू इट। y square is equals to x cube, y square is equals to x cube, differentiate this with respect to time, differentiate this with respect to time, देखते ही बता सकते हो कोई, देखते ही बता सकते हो, मुझे देखते ही दिख रहा है कि ये ऑप्शन होगा, देखते ही दिख रहा है मुझे, याद नहीं था मुझे, I swear याद नहीं था, देखते ही मैं बोल रहा हूँ ये 2y होगा, इसको differentiate करते हैं y से, तो 2y होता है into dy, इसको differentiate करते हैं with respect to x, 3x square होता है into dx, है ना, by dt dt लगा दो, differentiate करना है with respect to time, okay, करते हैं इसको, let's do it, है ना, d by dt is equals to d by dt, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड को रखूंगा, यहाँ पे राइट हैंड साइड को रखूंगा, तो यहाँ पे क्या है, y square है, यहाँ पे क्या है, x cube है, तो y square नहीं हो सकता t से directly, तो इसको पहले मैं y से करूंगा differentiate, है ना, first I'll differentiate this with respect to y and then y with respect to t, अगर ये चीज समझ में आ गई तो trust me 12th boards में इसके direct questions आते हैं, वो आपको मैं directly कराऊंगा आज, 12th board में भी आपके इसके direct questions हमेशा आते हैं, और ऑब्वियसली जेई में तो बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन है इसका, एक्स क्यूब विथ रिस्पेक्ट टू एक्स इंटू डी एक्स बाई डी टी, मैथ्स में आता है वैसे, ट्वेल्थ के बोर्ड के मैथ्स पेपर में आते हैं ऐसे सवाल, तो ये क्या हुआ, टू वाई इंटू डी वाई बाई डी टी इज इक्वल्स टू थ्री एक्स स्क्वायर इंटू डी एक्स बाई डी टी, कोई ऑप्शन मैच कर रहा है, ये बिल्कुल मैच कर रहा है, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, इसको करो डिफरेंशिएट दिस विद रिस्पेक्ट टू टाइम, सो व्हेन यू हैव टू डिफरेंशिएट दिस विद रिस्पेक्ट टू टाइम, आप लिखोगे x इज इक्वल्स टू टू वी स्क्वायर, ओके डिफरेंशिएट करना है, कोई नहीं, डी बाय डी टी, डी बाय डी टी, ठीक है, इसको इसको इसको, ये तो x है सिंपलेस्ट फॉर्म में, तो इसको ऐसे लिख दो डी एक्स बाय डी टी, ये टू वी स्क्वायर है, पहले तो टू को बाहर निकालो, है ना, ये तो कॉन्स्टेंट है, डी ऑफ वी स्क्वायर, टाइम के साथ नहीं कर सकता, तो पहले v से करता हूं इसको, फिर dv वी बाई डी टी, इसका एप्लीकेशन आपको दिखेगा, बहुत ब्यूटीफुल एप्लीकेशन है, वेट टिल द एंड ऑफ द क्लास, वी आर गोइंग टू डू सम प्रॉब्लम्स विच आर गोइंग टू गिव यू अ वेरी गुड नाइट स्लीप, ट्रस्ट मी इट विल गिव यू अ वेरी गुड नाइट स्लीप, और अगर आपने सारे फॉलो करें अभी तक यू विल थैंक मी लेटर, बट दिस इज गोइंग टू हेल्प यू इवन इन योर मैथ्स, एंड अगेन इट विल मेक यू स्ट्रॉन्गर, फाउंडेशन बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, दीज आर टू रिलेटेड टॉपिक्स, फिजिक्स एंड मैथ्स गो हैंड इन हैंड, ट्रस्ट मी, अब यहाँ पे देखो, हाँ तो ये क्या है, डी एक्स बाई डी टी इज इक्वल्स टू टू टाइम्स, अब ये वी स्क्वायर का क्या होगा, टू वी होगा, इंटू डी वी बाय डी टी, कौन सा ऑप्शन मैच कर रहे हैं, डी एक्स बाई डी टी इज इक्वल्स टू बी ऑप्शन इज द राइट आंसर, क्लियर, बी ऑप्शन आ गया ना, फोर वी, यही आ गया, लिख नहीं रहा मैं, अब देखो यहाँ पे तो डायरेक्टली लिखा है, बट हमने इसको मल्टीपल स्टेप्स में ब्रेक करके किया है, सो दैट यू ऑल कैन अंडरस्टैंड एंड गेज कि क्या हो रहा है यहाँ पे, वैसे मैं लिख सकता था इसको भी, बहुत सिंपल है लिखना, डी एक्स बाई डी एक्स इज इक्वल्स टू फोर वी डी वी डिवाइडेड बाई टी, हो गया, आगे बढ़ते हैं, हाँ हाउ डू यू डिफाइन एक्सेलरेशन विद द हेल्प ऑफ डिफरेंशिएशन, तो हमें पता है यार कि एक्सेलरेशन क्या होता है, एक्सेलरेशन क्या होता है, एक्सेलरेशन इज डी वी बाई डी टी, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, द रेट एट विच वेलोसिटी इज चेंजिंग, अब इस ग्राफ को देखो, टॉक टू द ग्राफ, वेलोसिटी है, वेलोसिटी बढ़ रही है,
मतलब कुछ तो एक्सेलरेशन दबा रहे हो तुम, है ना, कुछ तो एक्सेलरेशन है जिसकी वजह से वेलोसिटी बढ़ रही है ना। बट यार ये लीनियरली नहीं बढ़ रही है, ये कुछ ऐसे बढ़ रही है, दिख रहा है ना, ये पैराबोलिकली बढ़ रही है ना, विद अ पावर ऑफ टू। इट्स नॉट वी इज इक्वल्स टू टी, इट्स नॉट लाइक अ स्ट्रेट लाइन। स्ट्रेट लाइन मतलब कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन होगा, बिकॉज कॉन्स्टेंट स्लोप भी है, बट यहाँ पे स्लोप कॉन्स्टेंट नहीं है। स्लोप देखो बढ़ रही है, यहाँ पे जीरो है, फिर बढ़ रही है, बढ़ रही है, बढ़ रही है। इसका मतलब क्या है, एक्सेलरेशन आप बढ़ाते जा रहे हो, पहले हल्का सा है, फिर और है, फिर और है, फिर और है। फील करो, टॉक टू द ग्राफ्स, आपको बहुत मजा आएगा। बिकॉज यार डीवी बाई डी टी क्या है, स्लोप ही तो होती है, डीवी बाई डी टी इज द स्लोप ऑफ द ग्राफ। और अगर आप देखो स्लोप टाइम के साथ स्लोप बढ़ रही है, स्लोप बढ़ रही है, ठीक है। चलो ये वैसे बाद में आता है, आई होप यू आर एबल टू फील इट राइट नाउ। समझ में आ रहा है सबको, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ओके हाँ, एक और चीज, यहां पे तो वेलोसिटी वॉज गिवन एज अ फंक्शन ऑफ टाइम, तो डीवी बाई डी टी से क्या आएगा, डी ऑफ टी स्क्वायर फंक्शन है ना इसका, तो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम तो आएगा टू टी। दिख भी रहा यार, एक्सेलरेशन इज टू टी, मतलब एक्सेलरेशन देखो टी इज इक्वल टू जीरो पे नो एक्सेलरेशन, बट बाद में बढ़ रहा है, टी इज इक्वल टू वन पे टू है, टी इज इक्वल टू पे फोर है, तो एक्सेलरेशन बढ़ता जा रहा है विद टाइम। और दिख भी रहा है, ग्राफ भी वही बोल रहा है कि एक्सेलरेशन बढ़ रहा है। बट अगर मैं बोलूं कि एक्सेलरेशन इज नॉट गिवन एज अ फंक्शन ऑफ टाइम, तो ये जेई एडवांस्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये आपको पता होना चाहिए, पता होना चाहिए। थैंक्स, लव फ्रॉम इंडिया टू T3 प्रोडक्शन फ्रॉम नेपाल, नेपाल से भी बच्चे देख रहे हैं, आई मीन आई एम सो हैप्पी, आई विल शेयर दिस विद माई टीम टूडे, थैंक यू सो मच T3 प्रोडक्शन। अब यहाँ पे देखो एवरी वन, प्लीज सी, वी इज इक्वल्स टू एफ ऑफ एक्स, वी इज इक्वल्स टू एफ ऑफ एक्स, है ना। तो ये वी इज इक्वल्स टू एफ ऑफ एक्स है, इट्स अ फंक्शन ऑफ एक्स, है ना। मतलब अगर मैं बोल दूँ, चलो ऐसे बोलता हूँ मैं, एक्सेलरेशन इज इक्वल्स टू एक्स, मतलब क्या है इसका, अगर मैं एक्स इज इक्वल्स टू वन पे बैठा हूँ तो मेरा एक्सेलरेशन कितना है, वन, तो मतलब मैं चल रहा हूँ, मतलब मेरा एक्सेलरेशन वन है, मतलब अब वन, अब एक्सेलरेशन तो वेलोसिटी बढ़ रही है, एक्स इज इक्वल्स टू टू पे एक्सेलरेशन और बढ़ गया मेरा, तो बेसिकली मैं चलता जा रहा हूँ, राइट। सो इन दैट केस सॉरी, एक्चुअली गाइस आई एम सो सॉरी, मेरी गलती है, यहाँ पे मैंने एक गलती कर दी, आई टेल यू व्हाट आई डिड, मैं कुछ ज़्यादा ही फील में आ गया था। वेलोसिटी इज गिवन एज अ फंक्शन ऑफ एक्स, है ना, वो भी सही है वैसे। अब सुनो, इफ वेलोसिटी इज गिवन एज अ फंक्शन ऑफ एक्स, अगर मैं बोल रहा हूँ वेलोसिटी इज इक्वल्स टू से 2x, वेलोसिटी इज 2x, अगर वेलोसिटी 2x है तो इसका क्या मतलब है, मतलब वेलोसिटी इज इंक्रीजिंग विद x, मतलब अगर मैं यहां से स्टार्ट करता हूं x इज इक्वल टू 1, तो मेरी वेलोसिटी कितनी है यहां पे, 2 डाल दो उसमें, फिर जब मैं 2 पे पहुंचूंगा तो मेरी वेलोसिटी बढ़ जाएगी, है ना, x इज इक्वल टू 2 पे वेलोसिटी 4 है, तो मेरी वेलोसिटी बढ़ रही है, तो कुछ तो एक्सेलरेशन होगा ना, कुछ तो एक्सेलरेशन होगा इसीलिए बढ़ रही है, एक्सेलरेशन नहीं होगा तो नहीं बढ़ेगी। तो बेसिकली अब यहां पे मुझे एक्सेलरेशन कैसे निकालूं, तो अब मैं आपको बताता हूं, एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है, दैट इज वी डी वी बाई डी एक्स, ये आपको पता होना चाहिए, आपके टिप्स पे होना चाहिए, वो कैसे आता है वो भी डिराइव करके बता दूंगा। तो वी इज गिवन एज अ फंक्शन ऑफ एक्स, तो वी नो बाय डेफिनेशन दैट एक्सेलरेशन इज डीवी बाय डी टी, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। बट अगेन एक्स को घुसेड़ना है फालतू में, तो मैं बोलता हूं कि लेट्स नॉट डिफरेंशिएट वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टाइम फर्स्ट, पहले इसको एक्स से करते हैं, क्योंकि ये फंक्शन ऑफ टाइम नहीं है, ये ऐसा नहीं है, वी इज इक्वल्स टू टी नहीं है, ये वी इज इक्वल्स टू टू टी नहीं है, ये वी इज इक्वल्स टू टू एक्स है, तो ये फंक्शन ऑफ टाइम नहीं है, तो टाइम से नहीं करूंगा डिफरेंशिएट, मैं इसको एक्स से करता हूं पहले। विजुअलाइज करो, यहां पे बुक्स में कई बुक्स में बहुत गलत दिया होता है, इनटू डीटी डिवाइडेड बाय डीटी से कर देते हैं, बट मैं आपको बताता हूं ये चेन रूल से होता है। तो पहले आप एक्सेलरेशन को, पहले आप वेलोसिटी, बिकॉज इट्स अ फंक्शन ऑफ एक्स, तो पहले आप इसको एक्स से डिफरेंशिएट करोगे और फिर ये चेन रूल लगा दिया आपने, है ना, क्योंकि अगर आप देखो इसको ये कट रहा है तो बेसिकली ये डीवी बाय डीटी ही है, बट मैंने इसको इस फॉर्म में लिखा क्योंकि दिस इज अ फंक्शन ऑफ एक्स, है ना, 2x है, तो आपने ऐसे किया, तो बेसिकली अब ये चीज क्या हो गई, dx बाय dt इज वेलोसिटी, रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट हो गया ये। तो बेसिकली आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये v हो जाता है vdv बाय dx, ठीक है, vdv बाय dx, नहीं तो x में नहीं है तो s भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, और vdv बाय ds, मतलब ds इट्स अ सिंबल, vdv बाय dx करो या vdv बाय ds करो, इट टोटली डिपेंड्स ऑन यू। चलो आगे बढ़े, है ना, नाउ आगे बढ़ते हैं, लेट्स डू दिस प्रॉब्लम, ये बढ़िया प्रॉब्लम है, देखते हैं कितने जने कर पाते हैं, मैं इसके लिए खाली 30 seconds दूंगा, तो एक मिनट रुको, एंड द countdown हैज begun, ठीक है, 30 seconds में बंद कर दूंगा, जब वहां पे 30 होगा तो मैं बंद कर दूंगा, लेट्स सी व्हाट इज हैपनिंग। ओके, थैंक यू टीम अनअकैडमी फॉर इंप्रूवमेंट, थैंक यू सुशांत,
And Shad, love you too, beta. And Namo sirs, okay. No, it will come back here. Kinematics 1D will come back again. It was basic kinematics. Everything will come in order. You follow the order. This is more important. When is chemistry class? This is just about Paras sir's class. Paras sir is one of the best faculties of chemistry in the entire country. He has worked in the MHRD project, Ministry of Human Resources. Ministry of Human Resources, in Diksha project, he has worked on the content. So again, he is one of the best teachers for chemistry. हमारी पूरी टीम बहुत सॉलिड है और उन्होंने बहुत बड़ा बलिदान दिया है आप सब लोगों के लिए टू ब्रिंग दिस फ्री क्वालिटी एजुकेशन टू एवरीवन आउट देयर सो डेफिनेटली डू शेयर दिस लिंक राइट नाउ ठीक है चलो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं जल्दी विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम v = x² वेलोसिटी इज चेंजिंग विद x है ना और आपको निकालना है एक्सेलरेशन एट x = 2 कोई नहीं आपको ये निकालना है ना चलो एक्सेलरेशन कैसे निकालते हैं एक्सेलरेशन इज v dv by dx, ये होता है ना acceleration, acceleration ये होता है v dv by dx, by definition ये होता है, तो basically ये चीज कैसे निकालेंगे, differentiate this with respect to x, dv by dx निकालते हैं, dv by dx, differentiate this equation with respect to x, d is equals to d by dx of x square, तो ये क्या आ गया, 2x आ गया, ठीक है, 2x आ गया, तो ये है dv by dx, dv by dx, और acceleration क्या होता है, acceleration is v dv by dx v into dv by dx ye cheez yahan pe dalo kya aaya acceleration is equals to 2 times x v ye answer nahi hai kyunki ye pucha hi nahi hai aapse bahut specific pucha hai at x is equals to 2 acceleration nikalo to aap yahan pe likhoge acceleration at x is equals to 2 is equals to 2 into 2 x ki value dalo and velocity also at x is equals to 2 into this ye tumhara answer hai 2 into 2 into velocity at x is equals to 2 ab wo kaise nikaloge yahan se nikalo yaar yahan se nikalo velocity at x is equals to 2 is 4 ye bhi pata hai aapko velocity at x is equals to 2 is 4 nahi to yahan pe v is equals to x squared likh sakte the isko aise bhi likh sakte the 2x cube bhi likh sakte the 2x cube likhte to हाँ 2x क्यूब लिखते तो क्या आता 2 into 4 16 आ जाता आंसर योर आंसर इज 16 सो दिस विल बी 4 into 4 विच इज 16 16 इज योर करेक्ट आंसर ठीक है 16 इज योर करेक्ट आंसर आंसर वाज नन ऑफ दीज द करेक्ट आंसर इज 16 इसका पूरा एक्सप्लेनेशन यहां पे मैंने अच्छी तरीके से दे रखा है बट वी हैव सॉल्वड इट आई होप एवरीवन हैज अंडरस्टूड दिस ठीक है नाउ लेट्स अंडरस्टैंड दिस डिफाइन एक्सेलरेशन विद द हेल्प ऑफ डिफरेंशिएशन वी हैव कंप्लीटेड दिस अब एक प्रॉब्लम करते हैं है ना t is equals to under root of x है ना under root of x plus 3 आपको क्या निकालना है find the displacement of the particle okay when its velocity is 0 है ना तो आपको निकालना है what is x when the velocity is 0 है ना और it is at rest velocity 0 मतलब rest भी होता है चलो इससे पहले velocity as a function of time निकालते हैं dx by dt होता है velocity don't get confused ये आपको confuse करने के लिए है problem तो बेसिकली ये बहुत सिंपल प्रॉब्लम है इसको आप लिखोगे अंडर रूट ऑफ एक्स इज इक्वल टू टी माइनस थ्री फिर आप इसको स्क्वायर कर दोगे है ना तो आपको मिल जाएगा एक्स इज इक्वल टू टी माइनस थ्री का होल स्क्वायर आप या तो इसको एक्सपैंड कर दो या जो भी आपको करना है यार एक्सपैंड कर दोगे थोड़ा ईजी हो जाएगा बच्चों के लिए प्लस नाइन माइनस सिक्सटी ठीक है ये आ गया एक्स एज अ फंक्शन ऑफ टाइम अब विलॉसिटी निकाल लो विलॉसिटी is equals to differentiation of x with respect to time dx by dt to usko differentiate karoge to kya aayega isko differentiate karoge to aayega 2t plus 0 minus 6 hai na to ye to 0 hai hatao isko 2t minus 6 aa gaya so velocity is equals to 2t minus 6 let's find out when is it 0 at what time is the velocity 0 theek hai isko 0 se equate karo okay so when you equate it to 0 isko main thode different color mein karta hu to time nikalo when velocity is 0 so t 2t is equals to 6 t is equals to 3 hai na this is the time when velocity is 0 t is equals to 3 pe velocity 0 hi thi to basically aapko x nikalna hai to ab aapko nikalna tha x when t is equals to 3 is same as x when velocity was 0 samajh mein aa gaya hame wo nikalna tha बट हमें पता चल गया कि वेलोसिटी जीरो कब थी एट टी इज इक्वल्स टू थ्री अब हमें एक्स पता है एक्स को क्या डालेंगे हम एवरीवन देखो यहां पे टी इज इक्वल्स टू थ्री डाल देंगे तो एक्स क्या आएगा
इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में बेसिकली, हाँ इस इक्वेशन को यूज करो. यहाँ पे इस इक्वेशन में आप क्या डालोगे t को? पुट t as 3, है ना. यहाँ पे t को 3 डालो तो अंडर रूट ऑफ x क्या आएगा? वहाँ पे देखो t को 3 डाला तो आपका आया 3 प्लस अंडर रूट x इज इक्वल टू 3. तो यहाँ से क्या आया? अंडर रूट x इज इक्वल टू 0, तो x इज इक्वल टू 0 आ गया आंसर. ठीक है, प्ले विथ थिंग्स ओवर हियर एंड अगेन द करेक्ट आंसर विल बी c. है ना, सी ही है. देखो x इज इक्वल टू 0. मल्टीपल वे से आप इसको अप्रोच कर सकते हो. बहुत सिंपल होते हैं, बहुत स्कोरिंग होते हैं प्रॉब्लम्स. अब आती है एप्लीकेशन. एप्लीकेशन बेस्ड प्रॉब्लम्स को कैसे करना है, आज हम 3 करेंगे. जल्दी देखना कैसे करते हैं. आज बहुत कुछ कर लिया हमने. द रेडियस ऑफ एन एयर बबल, ये एयर बबल है, इसका रेडियस इज इंक्रीजिंग एट द रेट, इंक्रीज कर रहा है. तो रेट ऑफ इंक्रीज ऑफ रेडियस है ना, ओके, रेट ऑफ इंक्रीज ऑफ विद रिस्पेक्ट टू टाइम, ये दे रखा है. डी आर बाई डी टी दे रखा है, बिल्कुल दे रखा है. डी आर बाई डी टी क्या है? डी आर बाई डी टी इज गिवन एज प्लस हाफ. मतलब प्लस हाफ क्यों लिखा है? क्योंकि इंक्रीज है, प्लस हाफ सेंटीमीटर एवरी सेकेंड इट इज इंक्रीजिंग. तो आपने लिख दिया ओके प्लस हाफ, ये गिवन है. ऐसे ही लिखो क्योंकि प्रॉब्लम में डिफरेंशिएशन तो करना ही होगा. अब ये क्या पूछ रहा है? एट वॉट रेट इज द वॉल्यूम ऑफ द बबल इंक्रीजिंग वेन द रेडियस इज 1 सेकेंड. तो वो ये पूछ रहा है कि मुझे बताओ वॉट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ वॉल्यूम. यही होता है ना, रेट ऑफ चेंज ऑफ वॉल्यूम, रेट ऑफ चेंज ऑफ वॉल्यूम, ओके, वेन द रेडियस इज 1. ये आपसे पूछा गया है. तो बेसिकली आप बहुत कंफ्यूज हो गए हो. वॉल्यूम, रेडियस, आपको कोई फॉर्मूला पता है? कोई फॉर्मूला पता है इसका? स्फीयर का, हाँ एक फॉर्मूला पता है हमें, v इज इक्वल टू 4/3 पाई आर क्यूब, ये इसका फॉर्मूला होता है. डिफरेंशिएट दिस विद रिस्पेक्ट टू टाइम, बहुत कुछ पता चल जाएगा. अब देखो इसको डिफरेंशिएट करो. सो व्हेन यू डिफरेंशिएट दिस, इसको बार बार करना, रिवाइज करना, नहीं तो नहीं आएगा. डिफरेंशिएट दिस विद रिस्पेक्ट टू टाइम, विद रिस्पेक्ट टू टाइम करोगे तो क्या आएगा यहां पे? डी वी बाई डी टी, देखो जो चाहिए था वो आ रहा है. डी वी बाई डी टी इज इक्वल्स टू, ये तो कॉन्स्टेंट है, 4π/3 और ये आर क्यूब का डिफरेंशिएशन है. डी ऑफ आर क्यूब विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, बट विथ रिस्पेक्ट टू टाइम नहीं करना है मुझे, पहले इसको मैं करूंगा विथ रिस्पेक्ट टू आर, फिर डी आर बाई डी टी. समझ में आया मैंने क्या किया? मैंने बहुत तरकीब से आर क्यूब को पहले आर से किया फिर टाइम से किया, क्योंकि मुझे तो डिफरेंशिएट करना था विद रिस्पेक्ट टू टाइम. तो अल्टीमेटली यही आ जाएगा. इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आता है? डी वी बाई डी टी इज इक्वल्स टू, वहां पे क्या आता है जल्दी से बताओ? तो ये हो जाएगा 3R square, तो 4π/3 3R square इसका डिफरेंशिएशन इंटू डी आर बाई डी टी आ गया. अब आपके पास इसकी वैल्यू है डी आर बाई डी टी की. अब आप सब कुछ निकाल सकते हो, अब आप राजा हो. ठीक है, सो यू नो दैट दिस इज हाफ, यू नो दैट दिस इज प्लस हाफ, एंड आपको क्या निकालना था? डी वी बाई डी टी वेन आर वॉज इक्वल टू 1, तो क्या आता? 4π/3 × 3 × 1² × ½. ये आपका आंसर होगा, ये आपका आंसर होगा. अब देखो कितना आसानी से आ गया, 8π. अरे यार मेरा 8π आ नहीं, 8π तो आंसर ही नहीं है, कुछ गलती की है क्या? रुको, क्या गलती कर दी होगी? 4π/3, तो ये तो 3 और 3 कैंसिल हो गए, और सॉरी ये 2π आ रहा है ना, 2π आ रहा है, सॉरी 2π आ रहा है. तो करेक्ट आंसर इज सी ऑप्शन, सी ऑप्शन है. एक बार वेरीफाई भी कर लेते हैं, एग्जैक्टली 2π आ रहा है ना. वो मैंने पता नहीं कहां से वो 2 ऊपर कर लिया था इंस्टेड ऑफ 2 नीचे, तो 4 × 2 कर दिया था इंस्टेड ऑफ 4 / 2. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं. सो एवरीवन, नाउ लेट्स हैव अ लुक एट दिस. बढ़िया प्रॉब्लम है, बहुत अच्छा प्रॉब्लम है. सैंड इज पोरिंग फ्रॉम अ पाइप, ओके, ऐसे सैंड गिरती जा रही है, गिरती जा रही है. तो जब सैंड गिर रही है फ्रॉम दिस पाइप, हो क्या रहा है? ओके, तो इट इज पोरिंग एट दिस वॉल्यूम, ठीक है, डी वी बाई डी टी, वॉल्यूम बढ़ती जा रही है. तो बेसिकली आपको दे रखा है कि डी वी बाई डी टी वॉल्यूम ऑफ दिस, ये जो कोन कोन टाइप चीज है, इज इक्वल्स टू प्लस 12, है ना, इससे बढ़ रहा है. फॉलिंग ऑन द कोन इन सच अ वे दैट द हाइट एंड द कोन इज ऑलवेज 1/6, ठीक है, 1/6 ऑफ द रेडियस. तो ये दे रखा है कि हमेशा आर बाय 6 है, मतलब ये ऐसे ही बन रही है, इसका प्रपोर्शन हमेशा 1:6 है. ये 1 है तो ये 6 है, ये आर बाय 6 है तो ये आर है, ठीक है, हमेशा ऐसा ही है. तो इसकी वॉल्यूम पहले लिख देते हैं इंडिपेंडेंट ऑफ हाइट. लेट्स राइट द वॉल्यूम इंडिपेंडेंट ऑफ हाइट, और बेसिकली इंडिपेंडेंट ऑफ हाइट नहीं, इन टर्म्स ऑफ हाइट लिख देते हैं. इन टर्म्स ऑफ हाइट लिखेंगे तो बेटर होगा. तो इसकी वॉल्यूम होती क्या है, ठीक है, इसकी वॉल्यूम होती है सिलेंडर की, कितनी होती है? पाई आर स्क्वायर इंटू एच, है ना. तो इसकी इसकी क्या होगी? 1/3 होती है सिलेंडर की, 1/3 होती है. तो 1/3 into pi
आर स्क्वायर इंटू एच, ये होती है राइट. और हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है हाउ फास्ट इज द हाइट इंक्रीजिंग, हाउ फास्ट इज द हाइट ऑफ द सैंड कोन इंक्रीजिंग व्हेन हाइट इज इक्वल टू दिस. ठीक है, तो ये पूछ रहा है व्हाट इज डी एच बाई डी टी, हाइट इंक्रीज कर रही है ना, एट व्हाट रेट, है ना, व्हेन एच इज इक्वल टू फोर. ठीक है, डरो मत ऐसे प्रॉब्लम से, आपको डी एच बाई डी टी निकालना है व्हेन एच इज फोर. तो लेट्स गेट रेड ऑफ आर, क्योंकि हमें हर चीज एच में चाहिए. तो हमें क्या करना होगा यहाँ पे, ये रिलेशन गिवेन है 6h is equals to r, ये हमें पता है. ठीक है, तो लेट्स रिमूव रेडियस ऑल टुगेदर, लेट्स रिमूव रेडियस. तो हम क्या लिखेंगे इसको, v is equals to, और भी तरीके हैं इसको करने के वैसे, तो ये क्या हो जाएगा 36 h square into h. ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा. सो दिस वेलोसिटी विल बी इक्वल टू 12 pi into h क्यूब, वेलोसिटी आ गई. ठीक है, अब वेलोसिटी आ गई गाइस, इसके बाद पारस सर की क्लास है तो जल्दी से कंप्लीट करते हैं. एवरीवन इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, डी वी बाई डी टी इज इक्वल टू 12 पाए डी ऑफ एच क्यूब विथ रिस्पेक्ट टू डी टी. यहां पे भी करना पड़ेगा, बट डी टी से नहीं होगा, तो पहले एच से करते हैं, है ना. फिर यहां पे चेन रूल फिर से लगा दिया, देखो चेन रूल बहुत इंपॉर्टेंट होता है. अब ये देखो क्या आ रहा है, तो ये आ जाएगा व्हेन यू डिफरेंशिएट दिस, दिस इज 3h स्क्वायर, सो दिस विल बिकम 36 पाए एच स्क्वायर इंटू डी एच बाई डी टी, और ये हो जाएगा डी वी बाई डी टी. सब कुछ निकाल सकते हो यार, सब कुछ गिवेन है. अब इसमें क्या क्या गिवेन है, क्या क्या गिवेन नहीं है, तो दिस इज गिवेन एज 12, ये चीज गिवेन है एज 12, और हमें निकालना है व्हेन एच इज इक्वल्स टू 4. ठीक है, एच इज इक्वल्स टू 4 पे निकालना है, तो एच को 4 रख दो, ये तो 12 गिवेन है, तो बेसिकली निकालते हैं डी एच बाई डी टी व्हेन एच इज इक्वल्स टू 4 विल बी हाउ मच, देखो विल बी इक्वल टू 12 अपॉन 36 पाए, और ये 4 स्क्वायर हो जाएगा. ठीक है, 4 स्क्वायर हो जाएगा, तो क्या आता है, इसको सॉल्व करो यार, तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, ये 3 से चला जाएगा, 16 into 3 इज 48. आई थिंक द आंसर शुड बी डी, डी शुड बी द करेक्ट आंसर. ठीक है, हाँ डी आ रहा है, ठीक है, डी इज द करेक्ट आंसर. और ये क्वेश्चन आप सब लोग करेंगे, एंड दिस इज योर होमवर्क, इसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे. तो दिस इज योर फर्स्ट प्रॉब्लम टू बी डिस्कस्ड. ठीक है, इसको या तो मैं एक क्विज में कर दूंगा या इसमें करूंगा. सो अगेन प्रॉबेबली इन अ क्विज, सो यू हैव टू बी एक्सट्रीमली अलर्ट कहां पे सॉल्व होता है ये. तो ये प्रॉब्लम है लैडर का, लैडर ऐसे गिर रही है और इसका एक एंड मूव कर रहा है 2 meters per second से, इसकी वेलोसिटी निकालनी है. प्लीज ट्राई टू सॉल्व इट यूजिंग मैथमेटिक्स, नॉट बाय द बाप वेलोसिटी वाला कॉन्सेप्ट दैट आई हैव टॉट यू. अगर आपको न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन आता है तो अगेन दैट विल नॉट हेल्प, मतलब फॉर यू टू बिल्ड द कॉन्सेप्ट ऑफ बेसिक मैथमेटिक्स, इसको डिफ्रेंसिएशन से करने की कोशिश करना. द नेक्स्ट प्रॉब्लम इज ऑन दिस. ठीक है, इसको दोनों प्रॉब्लम्स को देख लो, ये आपको PDF में मिलेंगे भी, इनको सॉल्व करना बिना इनका सोल्यूशन देखे. ठीक है, सो थैंक यू सो मच गाइज, इट वॉज लवली इंटरेक्टिंग विद ऑल ऑफ यू. स्केड्यूल तो आपको पता ही है, एंड अगेन टुमारो वी आर कमिंग अप विद समथिंग रियली ऑसम. ओके, सो स्टे ट्यून्ड, एंड ये 12th का स्केड्यूल है. एंड अगेन इन द एंड आई वुड रियली लाइक टू अर्ज यू गाइज, प्लीज hit the like button, it will really encourage us. Okay, share this video on this link on social media, try to share it with all your friends, try with the hashtag free education for all, quality education for all. ठीक है, subscribe button दबाना बहुत important है. Most of you I have seen have subscribed, but आपने bell icon नहीं दबाया है. So subscribe and press the bell icon, क्योंकि अगर आप ये नहीं दबाओगे तो आपको notification नहीं आएगा. ये नई functionality है. Okay, so notification is very important because it's an academic channel. तो ये तो दबाना है ही, ये भी दबा देना अगर आपने नहीं दबाया. Go check on the homepage and press this notification bell. Also you can download the PDF notes. I am going, but Paras sir is coming. So do attend his class right away after this. Thank you so much guys, love you all, bye.